दोस्तों मेरा नाम है सम्राट। आप पहले वीडियो में तो हमने उस विंडो एसी की जो बात की थी, अभी हम लोग वो विंडो एसी को हम लोग चालू करके देखते हैं और आउटडोर से हवा, इसके अंदर से हवा लेके फिर देखते हैं। दोस्तों ये इसकी रिमोट है, आप देख सकते हैं। दोस्तों अभी हम हवा लेने आए हैं, देख सकते हो हवा ले रहा हूं। अभी इसके लिए जो स्विंग मोड है, अभी स्विंग करा सकते हो आप। दोस्तों स्विंग मोड अभी बंद कर दिया है। दोस्तों अभी हम चलते हैं आउटडोर यूनिट की तरफ, जो कि कैसे हवा लेते हैं, गर्म हवा निकालते हैं कंडेंसर की तरफ। दोस्तों ये है उसका आउटडोर यूनिट 1.5 टन का, जो मैंने पहले भी उसी वीडियो में बताया था। दोस्तों अभी हम लोग इसका हवा लेके बताते हैं कैसा होता है हवा। दोस्तों अभी हम लोग वापिस इंडोर की तरफ जाते हैं, फिर एसी को बंद करते हैं। अभी आप देख सकते हो, अभी हम लोग अंदर आ रहे हैं, तो अंदर होके आ चुके हैं हम लोग। तो थैंक यू गाइस, आज के वीडियो के लिए इतना ही। तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।